ये है हेयर की एसी। अब ये पहले पॉइंट पर चल रही है तो कितनी नॉइज़ करती है। चलो इसका हम पॉइंट बदलते हैं, फैन की थोड़ी स्पीड फुल कर दी, फैन की स्पीड देखते हैं अब ये कितना नॉइज़ करती है। ये है इसकी फुल स्पीड में नॉइज़, इतनी आवाज़ करेगी कि आप अगर हेयर की एसी ले रहे हैं 3 स्टार एसी। अब इसको मैं एक कम कर देता हूँ पूरा फैन। अब देखिए कितना आवाज़ करती है, कम ही नहीं हो रही है, पहले पॉइंट पर कर दी है। अब देखते हैं साइलेंट पे कितनी आवाज़ करती है। ये मैंने इसका साइलेंट मोड ऑन, अब देखो कितनी आवाज़ करती है। लेकिन इसमें एक दिक्कत है, ये इसमें हल्की सी सीटी की आवाज़ सुनाई देगी आपको। पंखे की आवाज़ नहीं आ रही लेकिन हल्की सी सीटी की आवाज़ इसमें आपको सुनाई देगी। अब बस ये सीटी की आवाज़ इसकी बंद हो जाए तो ये बिल्कुल साइलेंट हो जाएगी। ये इसका इंडिकेटर है, इसका कंप्रेसर चल रहा है तो ये लाइट ऑन रहती है। अगर कंप्रेसर बंद रहता है तो ये लाइट ऑन ऑफ होने लग जाती है। ये जो आप बिंदु देख रहे हैं ये ऑन ऑफ होने लगता है अगर कंप्रेसर इसका बंद हो जाता। बस इसमें केवल एक सीटी की आवाज़ आ रही है, वो और बंद हो जाए तो ये बिल्कुल साइलेंट एसी हो जाएगी। थैंक यू दोस्तों, मोर अपडेट चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।